तो स्वागत है आपका पिछले एक ब्लॉग में। तो अभी पहुंच चुका हूं मैं केदारनाथ में। अभी हेली से आया, जैसा कि आपने देखा होगा। आप पहले पीछे नहीं, अभी तो आपने कहाँ देखा, अभी आप पीछे जाओ सिर से एक बार देख के आओ, तभी तक मैं चलता हूँ अपने रूम पे और आपको दिखाता हूँ मैं नज़ारे इसके बाद। तो यार अभी मैं सिरसी के हेलीपैड पे अभी इंतज़ार कर रहा हूँ हेली का या अपने नंबर का। जब मेरा नंबर आएगा उसके बाद फ्लाई करेंगे हम यहाँ से। अभी वेट ही कर रहे हैं बहुत टाइम से, अभी टिकट किया हुआ जस्ट।
यहाँ पे ये नीचे से ऊपर तक GN वेन के रेस्ट हाउस है। यहाँ पे ये सारे पिछले साल के बर्फ से टूटे हुए जो ये लगाए हुए नीचे ऊपर से, ये पन्ने जो लगाए ऊपर जो पिछले साल के टूटे हुए हैं। ये ट्रैक्टर चल रहा है यहाँ केदारनाथ में। जहाँ पे ये पूरे हट जो बने हुए हैं ये GN VN का है पूरा। और ये आप यहाँ का व्यू देखिए अभी का, अभी 5 बज रहे हैं। अभी एक बार रूम पे चलेंगे, अपना बैग लगेज जो है वहीं पे रखेंगे, उसके बाद चलेंगे हम नीचे अपने ऑफिस में। उसके बाद फिर वापस आएंगे। मंदिर तो नहीं जा पाएंगे आज क्योंकि आप नहाए तो कुछ नहीं, कल मॉर्निंग को आएंगे एक बार फिर जाएंगे मंदिर में। तो यहीं पे पीछे हेलीपैड था, शायद आपको दिख रहा होगा जहाज का। ये गया पीछे, ठंड बहुत है लेकिन यहाँ पे मैं ग्लव्स नहीं लाए नीचे से, कल मंगवाने पड़ेंगे ग्लव्स। ये रहा हमारा रूम आगे पे, यहाँ जहाँ पे सेक्टर अधिकारी लिखा है, बगल में सेक्टर स्टेट का रूम है, बगल में हमारा रूम है। यहाँ का नाम बायोमेट्रिक, यहाँ पे बायोमेट्रिक बोलते हैं यहाँ पे। पहले हम अपने रूम में चलेंगे। पहुँच चुके हम अपने रूम में। रूम का जो नहीं दिखा। तो ये मेरा टिकट रहा, नितेश प्रसाद लिखा हुआ, जो आईडी थी उस पर भी नितेश प्रसाद था, इसलिए इन्होंने प्रसाद ही कर दिया। हिमालयन का हेली था, ये हिमालयन कंपनी का हेली था जिससे आए हुए हैं। अभी ग्लव्स नहीं लाया बस। तो ये रहा केदारनाथ का हेलीपैड, जो मेन हेलीपैड है यहीं पे है। सारे जो हेलीकॉप्टर यहीं पे लैंड करते हैं। पीछे आप देख रहे होंगे मेरी अभी लैंड किया इसने, और मैंने अभी टोपी चेंज करने का, भी ठंड है यहाँ पे तो टोपी चेंज हो गई। अभी हम नीचे जा रहे हैं, देखते हैं। अभी एक बार ऑफिस में चलेंगे, उसके बाद फिर वापस आएंगे। ठंड तो बहुत है अभी यहाँ पे। ये लाल होने बैठ गया फटने के लिए, फिर यहाँ पे काला पड़ जाएगा पूरा। तो अभी जा रहा है रुद्रा पॉइंट की तरफ एक बार, अगर हम पहुंच पाएंगे। अगर रास्ते में हमारे साथी मिल गए तो हम वापस आ जाएंगे फिर से, लेकिन अभी रुद्रा पॉइंट की तरफ चलते हैं एक बार। उससे फिर रात को चलेंगे मंदिर में। अंदर दर्शन नहीं करेंगे लेकिन बाहर बाहर देखेंगे। कल जाएंगे मंदिर में। तो अभी रुद्रा पॉइंट में हूँ, आप पीछे का सीन देखिए। अभी फोकस नहीं बना रहा है। रुद्रा पॉइंट में अभी, तो अभी चल रहे हैं हम अपने रूम की तरफ एक बार, फिर उसके बाद जाएंगे मंदिर में। और अभी आगे ऐसे ब्लॉग आते रहेंगे केदारनाथ के, बस आप देखते रहना, बने रहना चैनल के साथ। आपको दिखाते रहूँगा मैं केदारनाथ के बारे में। अभी बहुत जगह जाना है। मोदी की गुफा है यहाँ पे एक, जहाँ पे मेडिटेशन करते हैं मोदी जी। जब भी आते हैं वहाँ भी ले चलेंगे आपको एक दिन, और आप बने रहिए। तो अभी अंधेरा होने को आया। मेरा कैमरा भी ठीक नहीं है रात का, नाइट विजन का ठीक नहीं, नाइट कैमरा। और मंदिर होके आते हैं, आपको जितना मैं दिखा पाऊंगा आज के लिए इतना भी। तो अभी लाइट गई थी, लाइट आ गई अभी मंदिर प्रांगण में हूँ मैं। पीछे आप मंदिर देख सकते हैं, ये ऊपर पे, और ऊपर पे देखिए हिमालय। काफ़ी अच्छा व्यू दे रहा। मेरा कैमरा उतना अच्छा नहीं है, अभी फ़ोन चेंज करूँगा, दूसरा फ़ोन लूँगा, उससे रिकॉर्ड करूँगा। अभी जो फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ ये है Realme 3 Pro। इसका नाइट विजन ठीक है, कैमरा भी अच्छा है इसका हॉनर का नहीं है, हॉनर 9 है मेरे पे। इसका नाइट का कैमरा अच्छा नहीं है, इसका भी ठीक ही आ रहा है। वैसे मेरे फ़ोन से तो अच्छा ही आ रहा है। फिर दिखाता हूँ मंदिर में।
तो ये पीछे रहा मेरा मंदिर और ये रहा हिमालय। काफ़ी अच्छा व्यू, जो लाइट आ रही है इस पर ब्लू और पर्पल कलर की हल्की हल्की दिखाई दे रही है यहाँ पर मंदिर। काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है अभी, जैसे यहाँ दिखाई दे रहा है काफ़ी अच्छा व्यू। चलते मंदिर के पूरे प्रांगण में चलते हैं अभी। अभी तो रास्ते में चल रहा हूँ। ठंड बहुत ही ज़्यादा है यहाँ पे, क्योंकि हाथों में बहुत ज़्यादा लगे और चेहरे पर लग रही है यहाँ पे। ये अभी आपको लाल हल्का हल्का दिखाई दे रहा है, लाल ये फटने के लिए हो रहा है, अभी फटेगा ये। मंदिर में पहुंच चुका हूं और ये रहा पीछे मंदिर और ये रहा पीछे जी। जो आपके पीछे लाइट दिखाई दे रहा है हिमालय पे, ये है नहीं, ये कैमरे की वजह से आ रही है, लाइट की वजह से आ रही है। वैसे नॉर्मल है, वाइट ही है, ऐसा कलर ही है, उसकी वजह से दिखाई दे रहा है। आपको बैकग्राउंड में जब लाइट अभी आपको बैकग्राउंड में जो है साउंड सुनाई दे रहा है, ये आरती लगी हुई है ये मंदिर में। भाई मैं इतना रिकॉर्ड करूँगा, फिर आगे चलते हैं, दिखते हैं।